सो गाइज़ आपने इस वीडियो पर क्लिक करा यानी आप भी यूट्यूब पर फ़नी वीडियोस अपलोड करते हो और आपको फ़नी साउंड इफ़ेक्ट की ज़रूरत है, या फिर आपको फ़नी साउंड इफ़ेक्ट ज़रूरत है, आपका फ़नी चैनल नहीं है, आपको अपने वीडियो में फ़नी साउंड इफ़ेक्ट लगाने। फ़नी साउंड के अलावा भी दोस्तों जैसे सस्पेंस वाले साउंड इफ़ेक्ट हो गए, एंड जो घुसड़ घुसड़ मारते हैं उनकी आवाज़ आती है, स्लैप चांटे मारने की जो आवाज़ आती है, सारे आपको साउंड इफ़ेक्ट इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से उनको आप डाउनलोड कर सकते हो। सो गाइस ये पार्ट 1 है, इसका मैं पार्ट 2 भी लेकर आऊँगा। अगर आपको पार्ट 2 चाहिए तो आप कमेंट कर देना, मैं आपके लिए पार्ट 2 भी लेकर आऊँगा, जहाँ पर आपको सभी टाइप के जो लेटेस्ट साउंड इफेक्ट्स है वो भी वहाँ पर मिल जाएंगे। फ़नी साउंड इफेक्ट और जो एडिटिंग के लिए जो साउंड इफेक्ट यूज़ होते हैं फ़नी चैनल के लिए, या फिर आप कोई मूवी टाइप वीडियोस बनाते हो लाइक राउंड 12 हो गया, इस तरीके की अगर आप वीडियोस बनाते हो तो वहाँ पर आपको साउंड इफेक्ट्स की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। सो गाइस आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप इन साउंड इफेक्ट को इजीली डाउनलोड कर सकते हो। सो गाइस वीडियो को अंत तक जरूर देखना, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करना। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस इस तरीके के सारे फ़नी साउंड इफेक्ट या फिर जो एडिटिंग साउंड इफेक्ट है उनको डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आपको अपना प्ले स्टोर ओपन करना है एंड वहाँ पर आपको सर्च करना है दोस्तों फ़नी साउंड इफेक्ट्स, जैसा कि आप दोस्तों देख सकते हो मैंने सर्च कर रखा है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कई सारे ऐप्स आ जाएंगे, तो सिंपली आपको इस वाले को इंस्टॉल करना है, नाइजीरिया कॉमेडी साउंड्स एंड इफेक्ट। देख सकते हो दोस्तों आपको इस वाले ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है। तो मैंने इसे इंस्टॉल कर रखा था, सिंपली मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर आपको इतने सारे साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। मैं आपको सारे चालू करके दिखाता हूँ। सो देखते हैं, ये है नॉलीवुड लाफ एंड इन्वेस्टिगेशन, रिवाइंड का, सडन सस्पेंस, और दोस्तों यहाँ पे ये पॉपुलर है, और अगर आप लेटेस्ट पे जाओगे तो सारे आपको लेटेस्ट मिल जाएंगे। सो देख सकते हो दोस्तों आप। सो गाइस यहाँ पर आपको सभी टाइप के जो साउंड इफेक्ट्स है अपनी वीडियो को एडिट करने के लिए यहाँ पर इजीली आपको मिल जाएंगे। तो गाइस डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली आपको इस पर टैप करना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर टैप करोगे आप तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, प्ले डाउनलोड फीडबैक। तो यहाँ से आपको सिंपली से डाउनलोड कर लेना है। सो गाइस ये डाउनलोड हो चुका है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ ये कौन सा वाला मैंने डाउनलोड करा था। मैं आपको दूसरा डाउनलोड करके दिखाता हूँ, फिर मैं आपको अपने फाइल मैनेजर में दिखाऊंगा। जैसे किड्स चेयरिंग है, तो सिंपली अगर यहाँ पर आप इस पर क्लिक करोगे तो ये चालू हो जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पर खाली स्पेस पे टैप करना है एंड वहाँ पर आपको डाउनलोड ऑप्शन मिलेगा, सिंपली आपको डाउनलोड कर लेना है। मैंने किड्स चेयरिंग वाला डाउनलोड करा है और ये डाउनलोड हो चुका है। मैं आपको दिखाता हूँ अपने फाइल मैनेजर में। अब सो फाइल मैनेजर में मैं आ गया हूँ एंड इसे एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ। सो गाइस देख सकते हो वो दोनों आ गए, एक बजर वाला और किड्स चेयरिंग। ये देखिए दोस्तों MP3 में है, और यहाँ से दोस्तों आप फाइन मास्टर में आप सिंपली से इंस्टॉल कर सकते हो। सो गाइस यहाँ पर आपको सभी तरीके के साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे, देख सकते हो दोस्तों। सो आई होप गाइस आज की वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा, और अगर आपको पार्ट 2 चाहिए तो वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, मैं आपके लिए पार्ट 2 भी लेकर आऊँगा। तो मिलता हूँ आपसे किसी नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।